तो गाइस आज का ब्लॉग ये है कि मेरा डॉग मर चुका है। उसका नाम लड्डू था, बस ठंडा मार दिया। देखिए लेके आ रहा है और क्या कर सकते हैं गाइस। हम चलिए हम आपको सब दिखाते हैं कहाँ पे दफनाते हैं। छोड़ के ज़्यादा कुछ नहीं करना चाहते हैं। दूसरे मोहल्ले में घर ले लिया। सुबह की अजान सुन के नमाज की जगह पे तेरा नाम ले लिया।